Good morning, all of you. Class LKG, subject GK. Dear students, from today we will start birds name. बच्चों, आप सब ने बर्ड्स चिड़िया तो देखी ही होंगी अपने घर के आसपास। कुछ बर्ड्स होती हैं वो कॉमन होती हैं जो हमें अपने घर के आसपास ईज़िली देखने को मिल जाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल owl, eagle, parrot, sparrow, pigeon, peacock। ये नॉर्मली बर्ड्स होती हैं जो हमें अपने आसपास देखने के लिए मिल जाती हैं। तो जीके में आज हम करेंगे बर्ड्स नेम। ओके।